अकबर इलाहाबादी ताई तरह अंग्रेज की कहते छोड़ लिटरेचर को, अपनी हिस्ट्री को भूल जा, खा डबल रोटी कर कलर की और खुशी से भूल जा। हाँ, अकबर इलाहाबादी कहना पहले मुसलमान सवेरे उठ के कुरान पढ़ दे, नमाज़ां पढ़ दे, तिलावतां कर दे, तो हुण जदों दी इन्हां नूं मुलाजमत मिलियां सवेरे उठ के पहले बूट पॉलिश कर देन, फिर जनाब कपड़े इस्त्री करने ने, इतनी देर दफ्तर दा टाइम हो जांदा, ना नमाज ना रोजा ना हज ना ज़कात ना शर्म नबी ना खौफ खुदा, ये भी नहीं और वो भी। हाँ जी।